हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज की वीडियो में हम देखेंगे कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स यानी कि निर्माण वाहनों के नाम। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। ये है बच्चों एक्सकवेटर। एक्सलेटर को हिंदी में कहते हैं खुदाई यंत्र। एक्सकवेटर यानी कि खुदाई यंत्र। ये है बच्चों बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में कहते हैं बुलडोजर। बुलडोजर यानी कि बुलडोजर। ये है बच्चों क्रेन। क्रेन को हिंदी में कहते हैं क्रेन। क्रेन यानी कि क्रेन। ये है बच्चों डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में कहते हैं डंप ट्रक। डंप ट्रक यानी कि डंप ट्रक। ये है बच्चों सीमेंट मिक्सर ट्रक। सीमेंट मिक्सर ट्रक को हिंदी में कहते हैं सीमेंट मिक्सर। सीमेंट मिक्सर ट्रक यानी कि सीमेंट मिक्सर। ये है बच्चों लोडर। लोडर को हिंदी में कहते हैं लोडर। लोडर यानी कि लोडर। ये है बच्चों बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में कहते हैं बैकहो लोडर। बैकहो लोडर यानी कि बैकहो लोडर। ये है बच्चों रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में कहते हैं सड़क रोलर। रोड रोलर यानी कि सड़क बेलन। ये है बच्चों फॉर्क लिफ्ट। फॉर्क लिफ्ट को हिंदी में कहते हैं फॉर्क लिफ्ट। फॉर्क लिफ्ट यानी कि फॉर्क लिफ्ट। ये है बच्चों टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में कहते हैं टावर क्रेन। टावर क्रेन यानी कि टावर क्रेन। ये है बच्चों पेवर मशीन। पेवर मशीन को हिंदी में कहते हैं पेवर मशीन। पेवर मशीन यानी कि पेवर मशीन। ये है बच्चों ग्लैडर। ग्लैडर को हिंदी में कहते हैं ग्रेडर। ग्रेडर यानी कि ग्रेडर। ये है बच्चों हाइड्रोलिक हैमर। हाइड्रोलिक हैमर को हिंदी में कहते हैं हाइड्रोलिक हथौड़ा। हाइड्रोलिक हैमर यानी कि हाइड्रोलिक हथौड़ा। ये है बच्चों ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में कहते हैं ट्रैक्टर। ट्रैक्टर यानी कि ट्रैक्टर। ये है बच्चों ट्रक। ट्रक को हिंदी में कहते हैं ट्रक। ट्रक यानी कि ट्रक। ये है बच्चों बकेट ट्रक। बकेट ट्रक को हिंदी में कहते हैं बकेट ट्रक। बकेट ट्रक यानी कि बकेट ट्रक। ये है बच्चों फैलेट जैक। फैलेट जैक को हिंदी में कहते हैं फैलेट जैक। फैलेट जैक यानी कि फैलेट जैक। ये है बच्चों कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में कहते हैं कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर यानी कि कंक्रीट मिक्सर। ये है बच्चों फ्यूल ट्रक। फ्यूल ट्रक को हिंदी में कहते हैं ईंधन ट्रक। फ्यूल ट्रक यानी कि ईंधन ट्रक।